सुनिए मैडम। तुम अंदर कैसे आई? क्या मतलब? तुम जैसे नौकरानियों को भी क्या काम जो मेरे ऑफिस में खुशी चली आई हो। तो औरत कहती है मुझे इस कंपनी से डील करना है, तो लड़की हंसकर कहती है अबे गवार क्या बकवास कर रही है, तेरी औकात भी है इस कंपनी से डील करने की, और इसे यहाँ से भगाने लगती है। तभी कंपनी की बॉस यहाँ आती और इससे कहती मैम आप आने वाली थी, आपने बताया क्यों नहीं? तो मैनेजर पूछती ये कौन है? अब आगे बॉस ने जो बताई देखने से पहले माँ लक्ष्मी के नाम लेकर वीडियो को एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर से कर देना, जिससे तुम्हारी माँ लक्ष्मी हर मनोकामना को पूरी करे। दरअसल औरत इस शहर की सबसे बड़ी बिजनेसमैन थी।